खर्राटे लेना या स्नोरिंग, ये एक आम मसला है और कुछ लोगों में ज़्यादा ही आम है। एक शख्स जो स्नोर करता है वो एंजॉय करता है और आम तौर पे इसको समझा गया है कि जिसको डीप स्लीप आती है स्नोरिंग उसी को होती है। ये बात सही नहीं है। स्नोरिंग होना, ज़्यादा स्नोरिंग का होना और मुस्तकिल स्नोरिंग का होना अच्छी बात नहीं है। ये हेल्दी साइन नहीं है। ये हार्ट के लिए, लंग्स के लिए बिल्कुल मुअज़्ज़र है और लंग्स को और हमारे हार्ट को ये अमल स्नोरिंग का वीक करता है। जब भी हमारा सांस का रास्ता काफ़ी हद तक बंद हो जाता है, सांस लेने में दुश्वारी पेश आती है, वो नाक में लेवल पे हो, हलक के लेवल पे हो, कोई टॉन्सिल बड़े हैं, टंग साइज बड़ा है, थायराइड हार्मोन पूरे नहीं हैं, नाक में गदूद है, तो किसी भी शख्स को स्नोरिंग हो सकती है। और स्नोरिंग वंस अपॉन अ टाइम होती है, कभी कभार होती है, तो इससे परेशान बिल्कुल नहीं होना चाहिए। अगर स्नोरिंग मुस्तकिल है तो ये पूरी दुनिया में एक सोशल इशू है और बहुत बड़ा सेपरेशन की वजह है कि एक बंदे को कहते हैं कि इसको अलग कमरे में सुला दें, क्योंकि बाकी लोग फिर इंजॉय नहीं कर पाते हैं। एक इंतहाई स्नोर करने वाले के साथ एक नॉर्मल आदमी लाइफ नहीं गुजार सकता। इसलिए अगर स्नोरिंग को छोटे बच्चे में हो रही है तो फ़ौरन कंट्रोल किया जाए। नाक बंद नहीं होना चाहिए, गला बंद नहीं होना चाहिए, नाक में गदूद का होना, एडिनॉइड का होना, एबनॉर्मल साइज टॉन्सिल का हो जाना, जिसको 100% मेडिकली या सर्जिकली ठीक किया जा सकता है, उसको फौरी तौर पे ठीक किया जाए, वरना फेस की शेप भी टेढ़ी हो जाएगी, दांत भी टेढ़े हो जाएंगे, बाद में ब्रेसेस भी लगेंगे। स्नोरिंग किसी भी एज में हो, स्लीप स्टडी होनी चाहिए। स्लीप स्टडी से तय हो जाता है कि इस शख्स को सर्जरी की ज़रूरत है या सिंपल सी पैप बाई पैप मशीन लगा के उसके हार्ट को नामर रखा जाएगा, वरना हार्ट आहिस्ता आहिस्ता फैलना शुरू हो जाते हैं। इसको सीसीएफ भी बोल देते हैं, कार्पल्मोनेल भी बोल देते हैं। इन चीज़ों सभी चीज़ों का हल मेडिकली साइंटिफिकली पॉसिबल है।